राधे राधे, जय श्री कृष्णा। अभी सुबह के 8 बजे हैं और मैं गिरिराज जी की परिक्रमा मार्ग में हूँ। यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा होती है और गिरिराज जी के परिक्रमा मार्ग में आपको सब लोग मिलेंगे, बच्चे, गैया, बंदर, वहाँ के साधु संत। आपको अपनी कैपेसिटी के हिसाब से सबकी मदद करनी है। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप जितने लोग मिले सबकी मदद करिए, लेकिन आपके अनुकूलता के हिसाब से आपको सबकी मदद करनी चाहिए, मेरा ऐसा मानना है। क्योंकि ब्रजवासी बालकों में, बच्चे में किस रूप में हमें ठाकुर जी मिले हमें पता नहीं। राधे राधे।